वो दोस्त आज खुश हो जाएं कि जो कि जनाब ये अपने वाटर पंप से तंग आ चुके थे, जो कि जनाब आजकल ये 12 वोल्ट के आए हुए हैं। हर जगह बंदा इस्तेमाल कर रहा है, हर दोस्त इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन उनको इसके इस्तेमाल का या तरीक़ेकार का नहीं पता कि इसमें ये मसले आ सकते हैं। वीडियो को पूरा देखना है। एक तो इसके मसले बताऊंगा कि इसका आप रिपेयर किस तरीके से कर सकते हैं, आप अपने पैसे किस तरीके से बचा सकते हैं। ये ख़राब होता है तो किन वजूहात से ख़राब होता है। तो छोटी सी वीडियो होगी, पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिल जाएगा। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। जनाब आज आपको ये बताना है छोटा एक धमाकेदार छोटा सा पंप होता है, इसको हम किस तरीके से तैयार कर सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपने अभी मौसम चेंज हो चुका है तो आपने ज़ाहिर बात है रूम कूलर इस्तेमाल करने हैं, तो लिहाजा आप जब चलाएँगे तो ये पंप काम नहीं करेगा। तो उसका आसान सा तरीक़ेकार ये होता है कि इसको कैसे हल करना है। सबसे पहले इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा डेटा बता दूँ। इसका नाम मतलब वाटर पंप है, वोल्टेज इसके 12 वोल्ट डीसी हैं, पावर इसकी 8 वाटेज है, मतलब हाइट जो इसकी मैक्सिमम होगी 5 मीटर तक आप इसको मतलब इतना लंबा पाइप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद इसका जो फ़्लो होगा जनाब 10 लीटर पर मिनट होगा। 1 मिनट में 10 लीटर ये पानी आउट कर सकता है। ओके हो गया। अब दोस्तों को ये नहीं पता होता कि ये जब इसकी वाइंडिंग ठीक है, ये श्योर है कि वाइंडिंग इसकी ओके है, तो बाकी ये क्यों नहीं चलता। तो कोई मसला ही नहीं जनाब, सिंपल आपने ये क्या करना है, ये 4 बोल्ट इसके जो स्क्रू लगे हैं ये आपने खोल लेने हैं आराम से, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। टेस्टर हो, स्क्रू ड्राइवर हो, जो भी हो, जिससे भी हो, ये आराम से खुल जाएंगे। इसमें इतना लंबा चौड़ा कोई काम नहीं होता, छोटा सा मसला होता है, वो मैं अभी अभी आपको बता देता हूँ। आप वाकई कहेंगे जनाब इससे पहले हमने ये वीडियो देखी होती तो हमारा ये मसला हल हो जाता। ओके, वीडियो को पूरा देखिएगा, फिर नहीं आपने कहना जनाब हमें समझ नहीं आई थी अगर वीडियो आप स्किप करते हैं तो जनाब अली जब ये आपने खोल लेना है इसको इस तरीके से, 4 स्क्रू खोल, उसके बाद आपने क्या करना है, इस कवर को आराम से आपने बाहर खींचना है इस तरीके से। तो ये इस तरीके से जनाब ये सारा कवर इसका अलहदा हो जाएगा। जब अलहदा हो जाएगा तो फिर आपने ये जो इसका सफ़ेद आपको ये पर नज़र आ रहे हैं, इन परों को भी आपने पकड़ना है इस तरीके से पकड़ कर आपने इसको बाहर निकालना है। अंदर वाला जो कचरा है इसको अच्छे तरीके से आपने किसी कपड़े या टेस्टर से आपने इसको अच्छे तरीके से साफ़ करना है, जैसे कि मैं अभी करने लगा हूँ। इस तरीके से जनाब आपने इसकी जो अंदर स्केल वगैरह होगी तो आपने इसको अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना है। तो अब आई बात जनाब, इसको ये ख़राब क्यों होता है। ख़राब ये जनाब इस वजह से होता है कि आपको हर दोस्त को पता है, इस पानी के अंदर स्केल होती है, जालियों पे मट्टी पड़ती है, तो मट्टी जालियों पे जब पानी पड़ता है तो जनाब ये पानी नीचे जाकर सारा आस्ता आस्ता स्केल बनती रहती है, तो जिस वजह से ये जैम हो जाता है। तो इस तरीके से आपने किसी रेती या किसी रेगमार से आपने इसको अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना है। अच्छे तरीके से जब साफ़ कर लेंगे तो फिर आपने इसको वापस पैक करना है। जब पैक कर देंगे बिल्कुल फ्री फॉल हो जाएगा तो वापस आपने इसको इस तरीके से पुश कर देना है अंदर, और उसके बाद जनाब आपने ये वाला जो कवर था इसको आपने वापस लगा देना है। इसकी ये पिन्ने हैं, 2 लॉक पिन्ने हैं, इसको आपने ध्यान से ज़्यादा ज़ोर से नहीं दबाना, नहीं तो पिन अगर आउट हुई तो ये ख़राब हो सकती है, टूट सकती है। तो इस तरीके से जनाब आपने इसको वापस जोड़ देना है। तो दूसरी बात जो ख़राब होने की है जनाब वो ये है कि जब पानी ख़त्म हो जाता है तो आप लोग ध्यान नहीं करते, जिस वजह से ये खाली चलने की वजह से ये ख़राब हो जाता है। 2 वजूहात होगी इसके ख़राब होने की। और तीसरा ये कि आप बहुत रेगुलर इसको चलाते हैं। बाज़ दफ़ा ये होता है कि जब 12 वोल्ट की सोलर प्लेट पे आप डायरेक्ट लगाते हैं तो उस वजह से भी वोल्टेज अप डाउन होते हैं, जिस वजह से ये जल जाता है। ओके हो गया। तो दूसरा आपने कोशिश करनी है कि इसकी छोटी सी एक सप्लाई मिलती है जो कि वोल्टेज को मेंटेन करती है। वोल्टेज जब मेंटेन होकर इसको मिलेंगे तो फिर ये ख़राब नहीं होगा, फिर इंशाल्लाह ये काफ़ी टाइम निकाल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों को ये छोटा सा धमाकेदार पंप खुद रिपेयर करना आ गया होगा, और दोस्तों को वीडियो अच्छी लगी होगी। जिनको अच्छी लगी है वो लाइक शेयर ज़रूर करें, और जो दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसके साथ बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। और अगली वीडियो इंशाल्लाह बनाते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।